हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हमारे पास है हीरो की स्प्लेंडर प्लस बाइक और इस बाइक में दिक्कत आ रही है। जैसे ही हम इसमें गियर लगाते हैं और चैन इसकी बहुत ही ज़्यादा खड़खड़ खड़खड़ इस तरीके की आवाज़ करती है क्लिच छोड़ते पे चलाने पे। तो पहले हम इसमें कमी दिखाते हैं कहाँ पे है। तो इसका ये खोलेंगे हम पहले 8 नंबर की टामी से। 8 नंबर की टामी से ये खोल लेते हैं हम पहले। तो ये स्प्रॉकेट देख रहे होंगे, ये दांते इसके ख़त्म हो गए हैं। पहले ये खोल लेते हैं फिर आपको दिखाएंगे। स्प्रॉकेट बाहर निकाल लेते हैं। देख रहे होंगे काफ़ी नुकीले दांते बन गए हैं इसके। और ये एक बड़ा है एक छोटा है, इस तरीके से कट चुका है ये स्प्रॉकेट। तो इसकी वजह से ज़्यादा आवाज़ कर रही थी ये। और ये हमारे पास नया वाला स्प्रॉकेट है और ये पुराना है। देख रहे होंगे इसके दांते और इसके दांते में कितना फ़र्क है। नए वाले के ज़्यादा मोटे दांते हैं इसके और ये कटा हुआ है। तो इसे हम नया वाला लगाएंगे इसमें और इसे इस तरीके से लगा देना है, इस तरीके से। और ये लॉक लगा देना है इस तरीके से। और ये हमने नया चैन स्प्रॉकेट लगा दिया, इसकी आवाज़ बिल्कुल बंद हो जाएगी। और ये चैन स्प्रॉकेट ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है, 70 रुपये का मिलता है। और वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।